ख़वातीन व हज़रात, मैं डॉक्टर सनाउल्लाह खान आपसे अपने चैनल हील इजी नाउ से मुखातिब हूँ। मैं आज आपको अपने तजर्बे की रोशनी में जिन अद्वियात के मुताल्लिक बताने जा रहा हूँ उनका ताल्लुक कफ यानी कि खांसी से मुताल्लिक है। आप इन अद्वियात को चाहें तो अलग-अलग इस्तेमाल कर लें, वरना कॉम्बिनेशन की सूरत में तमाम अद्वियात को बताई गई पोटेंसीज में बराबर मिकदार में मिला लें और हस्ब ज़रूरत इस्तेमाल में लाएं। इन अद्वियात के कॉम्बिनेशंस दो मुख्तलिफ पोटेंसीज में तैयार करने से मुताल्लिक तमाम मालूमात हमारी कई वीडियोस में पहले से मौजूद हैं। आप उन वीडियोस को देखने के बाद इन कॉम्बिनेशंस को बड़ी आसानी के साथ तैयार करके महफूज रख सकते हैं। आपकी आसानी के लिए हर दवा की इनफरादी अलामात और दायरा इख्तियार को भी अलग-अलग बयान कर दिया गया है। क्लासिकल होम्योपैथी के असूल के मुताबिक जो दवा आपकी अलामात पर पूरा उतरे उसे इनफरादी तौर पर सिंगल मेडिसिन के तौर पर इस्तेमाल में लाएं, इससे भी बेहतर नताइज हासिल होंगे। तो अब चलते हैं अद्वियात की फहरिस्त की तरफ। खांसी यानी कफ की शिकायत की सूरत में हमारे कॉम्बिनेशन में पाए जाने वाली पहली दवा का नाम ड्रोसरा रोटेंडिफोलिया है। इस दवा के ज़िम्रे में आने वाली अलामात का ताल्लुक दायमी खांसी जो रह कर हो, पुरतशद्दुद खांसी यानी शदीद खांसी के झटके या दौरे रात के वक्त ज़्यादा नुमायां हो और उल्टी होने पर ख़त्म हो, यानी कि वॉमिट होने के बाद ख़त्म हो। खांसी बात करने से बढ़े, हंसने से या सोने से बढ़ जाए, इस दवा के ज़ुमरे में आती है। काली खांसी भी इस दवा के ज़ुमरे में आती है। तो चलते हैं अपनी अगली दवा की तरफ जो कि दूसरे नंबर पर है। इसका नाम ब्रायोनिया एल्बा है। इसके सिम्टम्स में नुमायां सिम्टम्स ये बताए जाते हैं: दायमी खुश्क खांसी जो लगातार हो और हरकत से बढ़े, बोलने से बढ़े और लंबा सांस खींचने से भी बढ़े। खांसी की वजह से छाती में चुभनदार दर्द का होना भी इस दवा के ज़ेरे असर आता है। चलते हैं अपनी तीसरी दवा की तरफ जो कि रियोमैक्स क्रिस्पस है। इसकी अलामात का ताल्लुक ज़्यादातर दायमी खुश्क खांसी, गले में खराश जो खांसी को जारी करने में मुआवन हो, यानी कि खांसी का ताल्लुक खराश से जुड़ा हुआ हो और जिसकी वजह से खांसी की शिद्दत में इजाफा हो। ठंडी हवा की सूरत में खांसी का बढ़ जाना, गहरी सांस लेने की सूरत में या लेटने से भी खांसी का बढ़ जाना। हमारी चौथी दवा इस सिलसिले में फास्फोरस है जिसमें दायमी खुश्क खांसी और खर की आवाज़ है जैसे कि घोड़े की आवाज़ होती है। बलगम कच्चा जिसका रंग सफ़ेद जो अंदरूनी ठंडक को जाहिर करे, छाती में जलन, सांस में तंगी, दम घुटना, लेकिन बलगम को आसानी से बाहर निकाला जा सके। हमारी पांचवी दवा इस कॉम्बिनेशन में स्पॉन्जिया टोस्टा है जिसकी अलामात कुछ इस तरह से जाहिर होती हैं। इस दवा के ज़िम्रे में आने वाली अलामात में खुश्क खांसी जो दायमी हो और भौंकने जैसी लगे और ऐसा महसूस हो जैसे आरा चल रहा है, सांस में सीटी की आवाज़, ठंडे मशरूबात इसमें इजाफा कर दें, लेटने और बातें करने से बढ़े, जिसके साथ साथ सांस में आरे के चलने जैसी आवाज़ का आना भी शामिल हो, इस दवा के ज़ुमरे में आता है। तो अब हम चलते हैं इस कॉम्बिनेशन की आखिरी दवा की तरफ जो कि छठे नंबर पर है। इसे एंटीमोनियम टार्टेरिकम भी कहते हैं। इसकी अलामात में दायमी खांसी जो कि खड़खड़ाहट वाली हो, बलगम का इखराज बहुत मुश्किल से हो, खांसी में खर की आवाज़ और सांस में तंगी और कमज़ोरी का पाया जाना शामिल। हमने इन अद्वियात की इनफरादी खसूसियात को भी किसी हद तक आपके सामने रख दिया है। आप चाहें तो इनको
انفرادی طور پہ بھی دے سکتے ہیں، اور اگر کمبینیشنز کو آپ ٹرائی کریں گے تو کمبینیشن کا چونکہ دائرہ اختیار کافی وسیع پایا گیا ہے، اور اس میں زیادہ علامات کا شامل ہونا بھی ایک اس کے اندر، اس کمبینیشن کے اندر ایک ایج اس کو حاصل ہے۔ تو آپ اپنی روزمرہ کی پریکٹس میں ان کمبینیشنز کو اگر استعمال کریں گے تو جو مریض ہے وہ جلد صحت یابی کی طرف گامزن ہوگا۔ ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا، ان کے علیحدہ علیحدہ لیبل لگانے ضروری ہیں تاکہ ان کے درمیان جو فرق ہے یا پہچان کا مسئلہ آپ کے سامنے نہ آئے۔ اور اس کے اوپر یہ بھی آپ نے لیبل میں مینشن کرنا ہے کہ جو 30CH پوٹینسی میں یہ کمبینیشن بنا کے میں نے رکھا ہے، یہ کون سی مرض کے لیے ہے۔ آپ نے امپوٹنس کے لیے علیحدہ بنا کے رکھنے ہیں، کمر درد والے کمبینیشن علیحدہ بنا کے رکھنے ہیں۔ آپ نے لاتعداد اور جو کمبینیشن بنانے ہیں جس کے اندر ڈپریشن ہے، آرتھرائٹس ہے، آسٹیوپروسس ہے، آپ نے دل کی کسی بیماری، کارڈک اریسٹ کے حوالے سے کوئی ایسی بنا کے کمبینیشن رکھنے ہیں، تو ان سب کو آپ نے علیحدہ علیحدہ سے ان کی ٹیگنگ لازمی کرنی ہے، ادروائز آپ کو ان کے درمیان فرق کرنا مشکل ہو جائے گا اور آپ کے بنائے ہوئے کمبینیشن آپ کے کسی کام نہیں آئیں گے۔ ناظرین، ان مختصر ویڈیو سیشنز میں ہم آپ کو کم وقت میں زیادہ سے زیادہ معلومات فراہم کرتے ہیں تاکہ آپ جلد صحت یابی کی طرف دوبارہ گامزن ہو سکیں۔ ہماری آئندہ ویڈیوز میں آپ کو مزید مختلف طریقوں سے درد یا مرض کو کم کرنے سے متعلق معلومات فراہم کی جائیں گی، تو بنے اور جڑے رہیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خدا حافظ۔